हे गाइस, दिस इज जीके और मैं आपको दूंगा टेक्नोलॉजी का जनरल नॉलेज। आज हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग। ये मेरा फर्स्ट अनबॉक्सिंग है और ये है एयरपॉड्स, एप्पल के एयरपॉड्स 2। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो ये है हमारा एप्पल का एयरपॉड्स 2। जैसे आप देख सकते हैं बॉक्स के ऊपर एयरपॉड्स का पिक है, साइड में एप्पल का लोगो है, यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है एयरपॉड वायरलेस। वायरलेस मीन्स इज अ सेकेंड वर्जन, ओके। उसके बाद में साइड में वापस एप्पल का लोगो, यहाँ पे उसका प्राइस टैग्स एंड डिटेल्स पूरा दिया हुआ है। सो ये बैक साइड। चलिए करते हैं इसको अनबॉक्स। और ये खोलते हुए डिजाइन बाय एप्पल इन कैलिफोर्निया। इसके अंदर देखते हैं क्या है। एयरपॉड्स, ये हाउ टू यूज इट पूरा डिटेल में दिया हुआ है, हाउ टू यूज इट। इसको चलो बाद में देखते हैं पूरा हाउ टू यूज इट, इसको बाद में देखेंगे, साइड में रखते हैं। सो here we are, एयरपॉड्स 2। जल्दी से इसको ओपन करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे चार्जिंग सपोर्ट है, ये एलईडी लाइट है यहाँ पे। इसको बाहर निकालते हैं। Here we are. बहुत ही लाइट वेटेड है। सी यू कैन सी एलईडी लाइट जला हुआ है यहाँ पे, बहुत ही लाइट वेट है। ऑलमोस्ट सिमिलर टू एयरपॉड्स 1, बहुत ही सिमिलर है, बस इसमें वायरलेस चार्जिंग है एंड H1 का चिप है इसके अंदर। सो दिस विल वर्क वेरी फास्ट। इसके अंदर हे सीरी का ऑप्शन आपको मिल जाता है। एयरपॉड्स को रखते हैं साइड में, पूरा मैग्नेटिक है एज यू कैन सी। वापस एलईडी चालू हो गया। अंदर देखते हैं और क्या है। देयर यू आर, लाइटनिंग केबल एप्पल का। दैट्स इट, इतना ही है बॉक्स में। सो ये रखते हैं सब साइड में। मेन मुद्दे पे आते हैं। Here you are, एप्पल एयरपॉड्स। ये इसका फर्स्ट लुक, फर्स्ट रिव्यू है। सो इसका डिटेल रिव्यू मैं आपको अराउंड 15 डेज में दूंगा एज आई यूज इट। इसका जो लुक है इट्स सो प्रीमियम। ये H1 चिप के साथ आता है, सो इट्स 50% मोर टॉक टाइम एज पर टू एप्पल। इसमें हे सीरी का ऑप्शन है, अवेलेबल है, वायरलेस चार्जिंग केस है। सो दिस इज अ स्मॉल रिव्यू अनबॉक्सिंग। मैं आपको इसका टोटल बिग रिव्यू 15 डेज के बाद दूंगा। सो दैट्स इट फॉर ऑल टुडे। बाय बाय।